अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, वेलकम आपका काशी इलेक्ट्रॉनिक्स एंड रिपेयरिंग में। आज एक और नई वीडियो के साथ आपके सामने हाज़िर हैं। जैसा कि ऑन स्क्रीन आप देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास एक एलईडी एलसीडी का एक मदरबोर्ड है और इसमें प्रॉब्लम जो आ रहा है कि इसकी साउंड जो है ये बिल्कुल नहीं है और इसकी साउंड आईसी जो है जो फॉल्टी है। तो क्या तरीक़ाकार हम करें कि इसकी जो है साउंड वो पहले की तरह क्लियर हो जाए। तो आज इसमें आपको मैं इंस्टॉलेशन करने का तरीका बताऊंगा, जो कि ऑडियो मॉड्यूल है हमारे पास, कि आपने उसको किस तरह से इंस्टॉल करना है। इसकी इनपुट, इसकी आउटपुट, स्पीकर और सप्लाई आपने कहाँ-कहाँ से देनी है और अपने कार्ड से आपने इसको किस तरह चेक करना है। तो फर्स्ट ऑफ़ ऑल आपने यहाँ पे अपने वोल्टेज को मेजरमेंट कर लेना है। ये 5 वोल्टों के ऑपरेटेड है, तो ये 5 वोल्ट जो है आप यहाँ से भी दे सकते हैं आपकी नज़रों के सामने, जो कि हमारे सिग्नल के जो पैनल पे जा रहे हैं 5 वोल्ट, उस पे भी आप इस मॉड्यूल की पावर सप्लाई को लगा सकते हैं। और अगर आप 12 वोल्ट से स्टेप डाउन मॉड्यूल जो है उसको लगा के, तो वो तरीक़ाकार भी है। तो ये दोनों तरीक़ों से लग सकता है, इसमें किसी किस्म का भी कोई मसला नहीं है। ये देखें, यहाँ पे एक साइड पे 12 है और एक साइड पे 5 वोल्ट हैं। तो ये 1, 2 और ये 3 पॉइंट जो नीचे बने हुए हैं उसके, और नीचे जो 2 पॉइंट बने हुए हैं यहाँ पे, तो आप 5 वोल्ट जो है वो चेक करें। और 5 वोल्ट चेक करने के बाद सबसे पहले आपने अपने पावर मॉड्यूल को यहाँ से 5 वोल्ट जो है दे के अपनी सप्लाई को ऑन करवाना है, अपने पावर मॉड्यूल को ऑपरेट करवाना है। तो उसके लिए आपने एक जो है कॉमन ग्राउंड के साथ ग्राउंड, और उसके बाद अपने वोल्ट मीटर को यहाँ पे वोल्टेज पे रख के अपने 5 वोल्ट आपने चेक कर लेने हैं। लेकिन सबसे बेहतर तरीका ये है कि आप जो स्टेप डाउन मॉड्यूल है पावर सप्लाई का 12 वोल्ट से, तो वो आप लगा सकते हैं। और इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में वो भी लगाने का तरीका आपको बताऊंगा। और इससे पिछली जो वीडियो मैंने बनाई थी उसमें भी मैंने आपको वो तरीका बताया, लेकिन नेक्स्ट जो है फिर मैं आपको वो तरीका बता दूंगा। तो ये 5 वोल्ट जो है यहाँ से आप ले सकते हैं, और ये आप आपकी नज़रों के सामने जो पावर मॉड्यूल है उससे आपने उसके जमा और मनफी जो है वो आपने चेक कर लेना है। यहाँ पे भी मैं आपको अभी चेक करवाऊँगा। यहाँ से मैंने इसको आइसोलेट करवाया है और ये वोल्ट मीटर से ये मैं अपने वोल्टेज जो है ये चेक करवाऊँगा कि आया कि हमारे ये अब वोल्टेज जो है ये ऑपरेट हुए हैं यहाँ पे कि नहीं। तो ये आपकी नज़रों के सामने देख सकते हैं, जहाँ से एलईडी को मैंने स्टैंड बाई से रिलीज़ किया है और ये 5 वोल्ट जो है हमारे यहाँ पे ये क्लियर हो चुके हैं। और ये 5 वोल्ट इस पावर मॉड्यूल पे जो देखें, यहाँ पे एक साइड पे ग्राउंड और एक साइड पे 5 वोल्ट जो है वो लिखा हुआ है, तो इस पे हमने यहाँ पे लगा देना है। और ये एक नहायत ही सिंपल सा सलूशन है, एक सिंपल सा तरीक़ाकार है। और ये व्यूअर्स जितने भी हमारे यंग टेक्नीशियन हैं जो शौकिया हमारा इलेक्ट्रॉनिक्स का काम जो है करते हैं, उनके लिए ये बहुत ही कारआमद ट्रिक है। अगर आपके पास कोई ऐसी चीज़ आ जाती है कि जो आप की समझ में ना आ रही हो, या वो चीज़ बाज़ार से मिल ना रही हो, तो ये एक यूनिवर्सल पावर मॉड्यूल है, ऑडियो मॉड्यूल, तो इसको आप यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। और इसका तरीक़ाकार जो है ये नहायत ही सिंपल है। ये दोनों साइडें जो हैं यहाँ पे मैं भी लगा रहा हूँ, तो ये हमारे स्पीकर की हैं, एक राइट और उसके बाद एक जो है लेफ़्ट स्पीकर। तो ये स्टीरियो मॉड्यूल है व्यूअर्स। इसको आप मोनो भी चला सकते हैं और इसको स्टीरियो भी चला सकते हैं। तो ये दूसरा, और उसके बाद ये दूसरा स्पीकर जो है, ये दूसरी वायर जो है हमारी यहाँ पे, ये कनेक्शन हमारे स्पीकर के और उसके बाद हमारी पावर सप्लाई के ये मुकम्मल हो चुके हैं। तो यहाँ पे ये देखें, ये अभी क्लिक जो है इसकी, यहाँ पे आपको इनपुट जो है अभी बिल्कुल जो है सही तरीके से यहाँ पे आ रही है। तो इसको आपने अभी करना क्या है, इनपुट आपने कहाँ पे लगानी है, वो तरीक़ाकार भी मैं आपको बताऊंगा। और हमारी जितने भी हमारे टेक्नीशियन हैं उनसे हमारी रिक्वेस्ट है कि हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, और जिन लोगों को भी फ़ायदा हो रहा है वो इसको आगे भी शेयर करें ताकि और लोगों का भी इसमें फ़ायदा हो। तो ये 3 वायर्स जो हैं ये इनपुट की, आपने यहाँ पे देखें, ये 3, एक राइट, लेफ़्ट और उसके बाद एक दरमियान वाली जो है वो ग्राउंड, तो ये आपने लगा देनी है। और इसको आपने कहाँ पे लगाना है, इसकी इनपुट जो है आपने कहाँ पे देनी है, तो ये देखें, ये 2 जैक बने हुए हैं, एक एक्स्ट्रा
स्पीकर जो है और एक उसके बाद ईयरफोन। तो ये 2 जैक बने हुए हैं, एक पे एक्सटर्नल पीसी लिखा हुआ है और उसके बाद दूसरा जो है वो ईयरफोन का जैक है। यहाँ पे आप ऑडियो सुन सकते हैं। तो उनका तरीक़ाकार, उनके लगाने का तरीक़ाकार क्या है, आप अपने मीटर को ओम पे रखें और उसके बाद अपनी कंटिन्यूटी को चेक करें, ग्राउंड के साथ ग्राउंड, और उसके बाद राइट और लेफ़्ट वहाँ पे आपको शो होगा। ग्राउंड जो है उसमें रेजिस्टेंस बिल्कुल नहीं होगी, और जो दूसरे हैं राइट और लेफ़्ट वहाँ पे थोड़ी बहुत जो है रेजिस्टेंस शो करेगा। तो ये मॉड्यूल जो है आपने यहाँ पे ग्राउंड लगा देना है, उसके बाद एक राइट और एक लेफ़्ट, और उसके बाद आपने इसको ऑन करके अपने मॉड्यूल को इसकी बिल्कुल जो है अपनी चेक कर लेनी है ऑडियो के आया कि हमारी ये ऑडियो कैसी है और कैसी निकाल रहा है ये ऑडियो। ये हमारा यहाँ पे मुकम्मल हो चुका है। यहाँ पे मैं केबल लगा रहा हूँ और उसके बाद ऑन करके आपको बताऊँगा कि हमारी ये आवाज़ कैसी है। मुझे उम्मीद है कि आपको हमारी आज की ये वीडियो पसंद आएगी। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। बहुत मेहरबानी, बहुत शुक्रिया।